हेलो फ्रेंड, देखिए ये मनी प्लांट का पौधा है। इसका पत्ता आप देख सकते हैं। देखिए इसका पत्ता, देखिए कितना बड़ा बड़ा है। नज़दीक से दिखा रही हूँ। देखिए देखिए इसका पत्ता, इतना पत्ता, इतना बड़े बड़े पत्ता। देखिए कितना दूर तक। देखिए नीम का पेड़ पर चढ़ा हुआ है पूरा। इतना देखिए, इतना बड़ा बड़ा। और देखिए इसका जड़ देख के डर लगेगा, जैसे सांप लटका हुआ है। देश की इसका तने देखिए कैसे जमीन में जाके धंसा हुआ है। लगता है ना सांप, लगता है सांप है जैसे। देखिए मैं अभी अभी बैगन मरचा का पेड़ लगाई थी। इतना ना 15 दिन के अंदर इतना ना बारिश हो गया। देखिए एक तो बैगन गाछ बचा हुआ है। इतना ना बारिश हुआ है दोस्तों। सब पे सब छोटा छोटा पौधा है, बारिश में एकदम जल गया है। देखिए खजूर का छोटा पेड़ है। देखिए फूल गाछ एक ठो बचा हुआ है। देखिए 2 ठो खाली पौधा बचा हुआ है, बाकी सब पानी में जल गया है। देखिए आज मैं फूल तोड़ने नहीं आई थी। देखिए फूल है, तोड़ लेती हूँ। देखिए आज फूल तोड़ने नहीं आई थी। देखिए आज फूल तोड़ रही हूँ। 2-4 ठो फूल है, माता रानी के चढ़ा दूँगी। देखिए एक और तोड़ती हूँ। अभी ऊपर में है, देखिए बहुत सारा। एक तो छोटा लग ही रहता ना, तब और तोड़ लेते। तो देखिए इतना फूल तोड़ी हूँ मैं। अब इस फूल को ले जाके माता रानी के चढ़ाऊँगी। पूजा हो गया सुबह सुबह। थोड़ा फूल ले जाके चढ़ाए थे, बेलपत्र